तो दोस्तों हम हमारी अनबॉक्सिंग होगी हमारे टूल की। बाद में वॉइस ओवर कर लेना, ठीक है? हाँ मानते हैं मतलब भरोसा नहीं है और गजब बेइज्जती है यार। भाई ऐसा मत बोले यार, दिल मेरा गार्डन नहीं हो रहा है। दोस्तों ये पल मुझे हमेशा याद रहेगा जब पहली बार मेरा सिस्टम खुला है। वाह, चार्मिंग मूवमेंट होने वाला है। बहुत ही ज़्यादा चार्मिंग मोमेंट है यार। फिल्म बना रहे फिल्म। हाँ फिल्म बन रही है। ये हमारे प्रोफेसर साहब हैं जो कि पहली बार हमारे टेस्टिंग कर रहे हैं हमारे लैपटॉप टेस्टिंग कर रहे। इसके लिए अलग से एक वो होती है, क्या होता है सर? प्लेट। ओह ऐसे ऐसे करते जाओ। ओह सर, जैसे जब आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस लगता है। बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है भाई। अपने हाथों का इस्तेमाल करना आप डाटा है। अच्छे से जानते हैं। हैं? क्या बोले सर आप इसके बारे में? कुछ नहीं बोल रहे थे कि प्रोफेसर साहब हाथों का इस्तेमाल करना अच्छे से जानते हैं, काफ़ी एक्सपीरियंस बंदे लग रहे हैं। वाह प्रोफेसर, इसी वजह से शायद आपका नाम मैंने प्रोफेसर रखा है, तो सोच कर रखा होगा। टूल है, देसी टूल है। देसी टूल, इसकी वजह से पूरा लैपटॉप खुल जाता है। वाह सर वाह। डर गया। तो दोस्तों जो कनेक्टर लगे होंगे उसमें एक बात देख लेना, नहीं वो खड़ के चले जाए सीधे ऊपर। इसके साथ में कहाँ से नहीं किसी का कुछ भी लगा हो उसमें, ध्यान से देख के चलना आराम से। प्रोफेसर साहब जो भी करना ध्यान से करना। जो भी ला रहे दुलाना। ब्यूटीफुल है ना? बिल्कुल भाई, बिल्कुल ब्यूटीफुल। अच्छा लगा ना? बहुत मजा अच्छा लगा। दीजिए, थोड़ा मार दीजिए। उसको साफ कर लो तब तक कपड़े से किसी से। हाँ यार, तुम्हारा ये रहा पन्नी साफ कर लैपटॉप। लो। वाह वाह वाह। अब हमें बंद करना नहीं आता है। उधर ही हो। तो गौर देखिए हमारे एक दूसरे आ चुके हैं प्रोफेसर साहब, इंजीनियर, दूसरे इंजीनियर हैं, तो ये हमको काफ़ी एक्सपीरियंस लग रहे हैं। यहाँ पे एक और रैम लगा सकते हैं। जी सर, ये बताएंगे कुछ? यहाँ पे अपग्रेड कर ये बताएंगे उसके गुण और अवगुण। सकते हैं। रैम स्लॉट होती है, ठीक है? हाँ जी। सेकेंडरी मतलब अपग्रेड करने की है। जी उसमें बाई सर। डिफ़ॉल्ट कितनी है? आई थिंक मेरे हिसाब से 4 GB होनी चाहिए। सर हिसाब का मतलब क्या 4 होगा? GB सैमसंग की, चार्ज भी सैमसंग की। सैमसंग की पड़ी है। इसमें Samsung की आप पड़ी और भी है। एक ऐड कर सकते हैं। अच्छा ये क्या है? 1600 मेगाहर्ट्ज़ की ये बायोस बैटरी कहते हैं इसको, अच्छा, ठीक है? ये स्पीकर्स हैं यहाँ पे। ये आगे क्या तरफ है? ये इसमें क्या है? ये बैटरी है शायद लिथियम आयन टाइप 42 वॉट आवर, क्योंकि अराउंड आपको 3 से 4 घंटे तक बैकअप आराम से दे आराम सकती से है। आराम से। वाह। ये हमारी हार्ड डिस्क यहाँ पे इंस्टॉल्ड है, जो कि मतलब एक मेटल केसिंग के साथ आती है। मेटल केसिंग में है, बिल्कुल सही। इसको मेरा। आप यहाँ से निकाल, अभी हम इसी को निकालने वाले हैं, इसी को बेसिकली इसका निकालने डेटा में रिकवर करना है। इसके जो पार्टीशन है वो उड़ चुके हैं पूरी तरह से। हाँ जी। पार्टीशन पूरे खाली है। इसका जो डाटा है, पुराना वाला डाटा, उसको रिकवर रिकवर करना करना है। ओके अभी सर। हमारे आज एक उसी खास को मित्र जो कि बहुत कल परेशान रहे अपने डेटा को लेकर, क्योंकि वो इसमें काली चलाते थे। एक मतलब आप जानते होंगे काली के बारे में, अगर नहीं जानते तो बेसिकली एक हैकिंग के लिए अच्छे मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम बनाना है। ऑपरेटिंग सिस्टम है। ठीक है, तो आज हम इसी को मतलब अपना डेटा रिकवर करके देखेंगे, और मैंने इनको सलाह दी है कि आप इसको एक्सटर्नली यूज़ करें और इसकी जगह पे SSD का कोई इस्तेमाल करें 256 GB तक की एक SSD लगा दें, जिससे कि इसकी परफॉर्मेंस और अच्छी हो सके। और अच्छे हो जाएंगे। ओके सर, धन्यवाद आपसे जानकारी। ऐसा अभी अलाउ नहीं कर रहा है, बोल रहे हैं पापा से बोलना पड़ेगा। निकल रही है। बता दिया कर, यहाँ पे 4 पेज हमें डाटा रिकवर करने का 100 साल का एक्सपीरियंस है। हमारा डाटा सर वैसे आपकी उम्र क्या है? उम्र पर मत जाओ, काम पर जाओ। तजुर्बा होना चाहिए। तजुर्बा, मुझे 100 साल का तजुर्बा है। करवा दो भाई थोड़ा सा आराम से करना भाई। बाय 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 बाय। 100-200 ज़्यादा ले ले, 100-200 ज़्यादा ले ले, लेकिन आराम से कर। दबा के खींचो, दबा के। आराम से खींचते हैं क्योंकि ये कनेक्टर ही है भाई। ठीक है, और निकल गई अपनी हार्ड डिस्क, इसी का काम है। ओके सर, मुझे लगा निकल गया। थैंक यू सर। काम आ रहा है इसको।
तो दोस्तों ये हार्ड डिस्क मेरी निकल चुकी है और इस हार्ड डिस्क में हमारा कुछ डेटा बहुत इंपॉर्टेंट पड़ा था, क्योंकि अभी शायद मेरा 16 जून को एग्ज़ाम लगा है CVT का, तो इम्पॉर्टेंट डेटा था। तो मैंने सोचा कि फिर मुझे बहुत टाइम लगेगा उसको फाइंड करने में, तो इस वजह से अब अपने दोस्त को देते हैं, अब इसको रिकवर करेगा, वो कोशिश करेगा। हालांकि उसकी कोशिश नाकाम नहीं होने देंगे हम सभी लोग जोर लगाएंगे। सारे हथियार निकाले जा रहे हैं, ये देखिए सारे हथियार निकाले जा रहे हैं। ये हमारे पास SATA कनेक्टर है, जिससे हम इसको हार्ड डिस्क को कनेक्ट करेंगे, उसके बाद इसका डाटा निकालेंगे। अच्छा सर, प्रोफेसर साहब देखिए दो प्रोफेसर लगे हुए हैं इस काम पे, तो सर मुझे 400 साल वाला एक्सपीरियंस है, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि ये काम हो जाना चाहिए। हो जाएगा ब्रो, हो जाएगा। ऑल इज वेल, ऑल इज वेल, हो जाएगा। पूरा रिकवर करने की। तो चलिए मिलते हैं आगे रिकवर होने के बाद। ओके, तब तक लास्ट तक वीडियो देखते रहिए हमारे यूट्यूब चैनल जो भी है फिलहाल। सारे हथियार तैयार होने वाले हैं। हाँ, कोशिश ये है कि आज काम हमारा पूरा हो जाएगा और इसमें फिर से हम लाइन्स पे से डालेंगे। पेन ड्राइव से नहीं हो रहा। अरे तो गड़बड़ हो गई। प्रोफेसर साहब का औजार ही काम नहीं कर रहा। क्या बात है प्रोफेसर साहब, आपका औजार काम नहीं कर रहा? होगा हम करेंगे। एक्टिव नहीं है। तो देखिए थोड़ी चीज़ इधर आ गई है, तो दोस्त हमारे उस चीज़ को रिकवर करने की कोशिश कर रहे हैं और यहाँ तगड़े टूल का इस्तेमाल किया जाता है। उन्हीं को दिखा रहा है जो इसकी लेटर साइन है। और लिखो क्या प्रोफेसर। हाँ, यहाँ लिखा होना चाहिए नेम ऑफ प्रोफेसर, नेम ऑफ एग्जामिनर नहीं। हेडिंग पार्टीशन। तो देखिए ये कौन सा है यूज हो रहा है। ऑटोप्सी कर रहे हैं, यानी कि हार्ड डिस्क आने लगी है न्यू वॉल्यूम। पहले अभी थोड़े टाइम पहले ये नहीं आ रही थी, अब ये आने लगी है ये वॉल्यूम। हाँ, तो सर इसमें देख लीजिए कुछ भी डाटा नहीं है। 931 GB खाली है पूरी की पूरी, इसमें कोई भी डाटा नहीं है। ये सब हमारी पुरानी हार्ड डिस्कें हैं जो इस कंप्यूटर में लगी हुई है। ये वाली जो नई जो बाहर एक्सटर्नल लगी हुई है, उसमें देख लीजिए कुछ भी नहीं बचा है इसमें, पूरी तरह से फॉर्मेट कर देता तो सर क्या बताना चाहेंगे? एक बार और फॉर्मेट करता हूँ मैं। देखो ये पूरी तरह से फॉर्मेट की हमने, स्टार्ट, ओके, पूरी तरह से फॉर्मेट कर दिए। इसका देखिए ड्राइव लेटर है F। अब इसमें से डाटा जो पुराना वाला है उसको रिकवर करके दिखाएंगे। और हम जा रहे थे सॉफ्टवेयर